वालेकुम दोस्तों कैसे हैं आप सब उम्मीद करता हूँ आप सब खरी अच्छे होंगे तो दोस्तों कोई भी इंसान जिस जब जब किसी इंसान की आखिरी उम्मीद टूटती है तो तभी वो एक खुददार और भरोसेमंद इंसान बनता है और कभी भी कोई लीडर इतनी आसानी से पैदा नहीं होता लीडर बनने के लिए दर्द बर्दाश्त करना पड़ता है दर्द के एक कुएँ से गुज़रना पड़ता है और अगर तुम लीडर नहीं बन सकते तो तुम दर्द में से नहीं गुज़र सकते तुम लीडर नहीं बनोगे और अगर कोई बड़ा लीडर है तो वो लीडर तब तक नहीं बनता जब तक वो जख्म, जख्मों में से नहीं गुज़रता हाँ और इमरान खान भी लीडर बन रहा है और दर्दों में से गुज़र रहा है बड़े बड़े जख्म सह रहा है जब से उसने पार्टी शुरू की है तब से लेकर अभी तक कितने लोग उसके साथ वाले बिछड़ चुके हैं दुनिया जहाँ से कूच कर चुके हैं उन सब की जुदाई उन सब की दोस्ती के वो यादों के दिन और वो जख्म वो सब ਉਹ ਆਪਣੇ ਸਾਥ ਲਈ ਅਭੀ ਤੱਕ nonsal-sal ਜੀਦੂ ਜੇ ਕਰ ਰਹਾ ਹੈ ਕਹਤੇ ਹਨ ਕਿ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਜੰਗ ਉਹ ਯੋ ਜਿੱਤਣ ਲਈ ਅੰਦਾਜ਼ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਜੰਗ ਉਹ ਯੋ ਜਿੱਤਣੀਉ ਪੈਂਦੀ ਦਮ ਨਿਕਲਨ ਤੱਕ ਜਿੱਤੋ ਜੇ ਹਾ ਤੋ ਯੋ ਕਰਨੀਉ ਪੈਂਦੀ जिंदगी दी जितनी जंगी दम निकलन तक जिदो जहदो करो नियोंदी तो इमरान खान का भी यही विज़न है कि जब तक उसकी सांस चल रही है वो जद जो जहद करता रहेगा अपने इन मुखालफों के खिलाफ पहले तो वो जो है नखालफती जितने भी करप्ट पोलिटिशन थे उनके साथ अभी उसकी मुखालफत हो गई है जितने भी ट्रप इस्टैब्लिशमेंट में बैठी काली बेड़े हैं उनके खिलाफ उनको पता है इमरान खान आ गया तो हमें जिंदा गाड़ देगा हमें हमारा रोजगार बंद कर देगा तो इसलिए ये दुनिया जितनी पाकिस्तान की शराफिया है ये सब मिलकर इमरान खान के खिलाफ लड़ रही है और इमरान खान का दुश्मन एक नहीं है इमरान खान का दुश्मन इंटरनेशनल इस्टैब्लिशमेंट और दूसरी मुल्कों के कुछ खास लोग इनका नाम हम नहीं ले सकते और इसके बाद है हमारे पाकिस्तान के अशराफ़िया चाहे वो किसी भी अदारे से ताल्लुक़ रखती है किस खिलाफ है इसलिए उसे बाहर आने के लिए अवाम की फुल हमारी चाहिए और ये हमारी आवाम है ये भैंस का दूध पीती है और भैंस के दूध में वो तस्वीर नहीं कि ये इनकलाब ला सकें इन्हें गाय का दूध पीना चाहिए तो फुर्ती वाली कौम पैदा हुई तो इसीलिए गाय का दूध पिएगी तो इनमें फुर्ती पैदा होगी तो ये हमारी कॉमन क्लब नहीं ले के आ सकती कभी भी तो दोस्तों मेरी वीडियो कब बनाने का मकसद आप समझ गए होंगे कि अगर कोई बड़ा लीडर बनता है तो वह जख्मों में से गुजर के दर्द में से गुज़र के बाद बनता है थैंक्स फॉर वॉचिंग थैंक्स फॉर सपोर्ट